steady, I feel ready, but my legs heavy, I don't get it. How come I haven't hit it already? Still working, I'm still learning, I'm still searching, finally earning something, finally turning something called a profit. If I hear you talking shit, don't get caught in it. I'll be popping off and hit your ass, dropping all your shit. Yeah, I promise this, I got promises, you ain't stopping this. Cross my shit, you'll be knocked unconscious, bitch. That's the consequence, I got this, I will not quit. So hey guys, welcome back to another video. So guys, आज मैं आपके लिए लेकर आ चुका हूँ एक अनबॉक्सिंग वीडियो. So guys, आप मेरे साथ में देख सकते हैं वेंथ मैकेनिकल कीबोर्ड मैंने मंगाया है. इस कीबोर्ड में RGB लाइट्स हैं और ये गेमिंग कीबोर्ड भी आप इसको कह सकते हैं. So guys, इस वीडियो में मैं आपको अनबॉक्सिंग करके दिखाऊंगा इस कीबोर्ड की, इसके फीचर्स बताऊंगा, क्या कॉस्ट पड़ी और साथ साथ इसके गेमिंग मोड्स दिखाऊंगा, इसके RGB मोड्स दिखाऊंगा आपको कि कैसे कैसे वर्क करते हैं, कौन कौन सी कीज है, क्या है. सो गाइस, इस वीडियो में एंड तक बने रहना. तो चलिए शुरू करते हैं यार. सो गाइस, चलिए अब अनबॉक्सिंग करते हैं. सो गाइस, सबसे पहले आपको यहाँ पर फ्रंट एंड पे आपको देखने को मिल जाएगा, यहाँ पर कीबोर्ड की फोटो लगी हुई है, साथ साथ लिखा हुआ है वेंथ मैकेनिकल कीबोर्ड. साथ साथ उसके कुछ हाईलाइटेड फीचर्स दिए हुए हैं जो मैं आपको बता देता हूँ. फुल साइज कीबोर्ड है, टैक्टिकल एंड रिएक्टिव है, अपर मेटल है, मैकेनिकल कीज हैं और कुछ बहुत ही इंटरेस्टिंग फीचर्स दिए गए. सो गाइस, इसके अंदर आपको एक छोटी बुकलेट भी मिलेगी जिसके अंदर आप इसके फीचर्स पढ़ लेंगे. सो गाइस, अब चलिए इस कीबोर्ड को ओपन करते हैं. सो गाइस, यहाँ से पहले ओपन कर लेंगे हम. तो ऐसा देखने को आपको मिल जाएगा और इसके साथ ये छोटे छोटे फॉर्म्स इसकी प्रोटेक्शन के लिए लगा रखे हैं. और मैंने जब खोला तो मेरे को दिखाई ये इससे कि आप कीज वगैरह निकाल सकते हैं आराम से, और कीबोर्ड को अगर साफ करना हो तो वो भी आराम से इजीली हो जाएगा कीज निकाल के. सो गाइस, इसके अंदर आपको ये छोटी सी बुकलेट सी दे रखी है, इसके अंदर आपके फीचर्स वगैरह सब कुछ लिखे हुए हैं. सो गाइस, वो तो आप पढ़ ही लोगे यार. सो गाइस, चलिए अब कीबोर्ड को निकालते हैं यार. सबसे पहले तो इन डब्बों को करते हैं साइड. इनका काम हुआ अब खत्म. अब आती है हमारी कीबोर्ड की बारी. तो गाइस, कीबोर्ड कुछ आपको इस तरह इस USB केबल के साथ देखने को मिल जाएगा. तो गाइस, चलिए इस कीबोर्ड को मैं आपको सेटअप करके दिखाता हूँ और उसके बाद आपको इसके अलग अलग मोड्स करता हूँ. You make me move, you make me dance, you make my heart beat super fast. You lift me up, you make me laugh. Baby, you're the best I ever had. You're the best I ever had. You're the best I ever had. Best I ever had. You're the best I ever had. Best I ever had. You're the best I ever had. You make my heart beat super fast. Super fast. Super fast. You make my heart beat super fast. What does love feel like? What does love? So guys, आपने इसके डिफरेंट मोड्स तो देख ही लिए होंगे यार, बहुत ही ओपी है. So guys, पर्सनली मुझे ये कीबोर्ड बहुत ही पसंद आया यार और साथ साथ बजट में भी था. So guys, आपको अगर ये खरीदना है तो आप Amazon से भी खरीद सकते हो और कॉस्मिक बाइट की वेबसाइट से भी खरीद सकते हो. तो अगर आप Amazon से खरीदोगे तो आपको ये 1700 तक का मिलेगा और अगर कॉस्मिक बाइट की वेबसाइट से लोगे तो आपको 1500 to 1600 के बीच में ये मिल जाएगा. तो गाइस, बेस्ट बजट कीबोर्ड ये आपके सामने RGB की फील दे रहा है और आपको गेमिंग में भी बहुत मजा आने वाला है. तो गाइस, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना. तो गाइस, थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग. मिलते हैं जल्दी ही अगली वीडियो में. बाय. Popping off and hit your ass, dropping all your shit. Yeah, I promise this, I got promises, you ain't stopping this. Cross my shit, you'll be knocked unconscious, bitch. That's the